दोस्तों मैं रजत कोलकाता से। ये पैनासोनिक का एक सेट है। इसका पहला प्रॉब्लम था, ये डेड में आया था, डेड कंडीशन में। तो बोर्ड को मैंने अच्छे से वॉश करके ये एमसी सेक्शन और ये कंप्लीट जो सेक्शन है मेन प्रोसेसर की, ये चेक कर लिया और हीट मार दिया। उसके बाद यहाँ पे ये कॉइल था, ये ख़राब था एक, तो सेट मेरा चालू हो गया था, लेकिन नो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा था। तो इसमें आईसी है TAS5707। तो मैंने इसका डेटा शीट निकाला। तो इसका डेटा शीट निकाल के मैंने इसका PVDD जो 12 वोल्ट है उसको चेक किया, सही था। उसके बाद मेरा पॉइंट आ गया नंबर 2 नंबर पिन और नंबर 3 नंबर पिन, मतलब 2 और 3 नंबर पिन और 35, 34, ये 4 पिन मैंने चेक किया। तो PVDD A जो 2 और 3 नंबर, ये इसका पॉजिटिव सप्लाई है। मैंने चेक कर लिया, एकदम आ गया। नेक्स्ट पॉइंट मेरा चला गया, आप देख सकते हैं 14 नंबर पिन, इसका फॉल्ट, इस पे भी 3.3 वोल्ट मुझे मिल गया। उसके बाद 25 नंबर पे मैं चला आया, तो 25 नंबर पे भी मुझे एकदम बरोबर सप्लाई मिल गया 3.3 वोल्ट। लास्ट पॉइंट मेरा आया 23 और 24 SCL SD, तो SCL SD में मुझे 0 मिला। अब से सर्किट पे आता हूँ। तो दोस्तों ये जो आईसी है इसका ये दोनों पिन, ठीक है, जो 25 और 26 है, ठीक है, अब देख सकते हैं 25 26 सॉरी 23 और 24, तो ये दोनों पिन पे मुझे 0 मिला। तो इसको मैं ट्रेस करते तो ऊपर की तरफ आया, आके मुझे यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस मिले, ये दोनों। तो ये दोनों 100 ohms ओपन हो गए थे। दोस्तों मैग्नीफायर पे दिखाता हूँ, ये 2 रेजिस्टेंस। पोजीशन नंबर आप नोट करके रख सकते हैं इस पीसीबी के लिए। हम लोग मार्किंग करके छोड़ते हैं, हमारा सेमिनार आ रहा है, ये सब अपना जो सेमिनार में आएंगे सबके लिए हम लोग मार्किंग करके रख देंगे। तो R7A1 R7A3 ये दोनों रेजिस्टेंस 100 ohms की थी। तो ये 2 रेजिस्टेंस पूरा ओपन हो चुका था। तो इसकी जगह मैंने ये दूसरा पीसीबी लिया, इससे मैंने रेजिस्टेंस चेंज कर दिया। अब पीसीबी पे चेंज दिखाता हूँ। ये देखिए, तो ये दोनों रेजिस्टेंस मैंने जब चेक कर दिया तो मेरा सेट पूरा रेडी हो। तो दोस्तों ये हमने क्यों देखा है, क्योंकि इसकी जगह आप कोई भी ऑडियो बोर्ड लगाएंगे नहीं चलेगा, क्योंकि ये SCL SD ऑपरेटेड है। तो ये पॉइंट हम लोगों को चेक करना पड़ेगा। ये बारीक सी चीज़ें हम सेमिनार में आप लोगों को समझाने वाले हैं। तो इसका सप्लाई पिन डेटा शीट हम लोग प्रोवाइड कर देंगे। अगर सप्लाई और डेटा शीट ना हो तो आपका पॉसिबल नहीं है, ठीक है। मैं ये मीटर से दिखा के वीडियो लेंदी कर सकता था, लेकिन ऐसा नहीं, और अकेला हूँ इसी वजह से। तो ये आईसी का हम लोग पूरा डेटा आपको डाल देंगे किसी के साथ मार्किंग करके। और डेफिनेटली सेमिनार में आइए, कुछ ना कुछ तो मौका मिलेगा। अभी आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखिए पैनासोनिक लिखा आ गया, ये म्यूट करके रखा हुआ है, ये अपना सेट से चल रहा है। अब इसका साउंड आएगा तो आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। आप लोग समझ ही गए क्योंकि इसका साउंड देखिए, ठीक है दोस्तों। अमित शर्मा जी की मौत का थैंक यू, अफसोस है।